अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग ऑल। स्टैंडर्ड 4 एंड इन आवर मैथ मैजिक वर्क बुक चैप्टर नंबर 14 स्मार्ट चार्ट्स। ओके फ्रेंड्स, आई हैव एक्सप्लेन दिस चैप्टर टिल क्वेश्चन नंबर 4, सो टुडे आई एम स्टार्टिंग फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 5। ओके, हियर इज आवर क्वेश्चन नंबर 5। All students of a school take part in different clubs. Its pie chart is given below. Answer the following questions on its basis. Okay friends, you can see this is a pie chart. Okay, and here we have some different parts. Okay, first one is game club, second garden club, and third one is drawing club. Okay, if there are 400 students in the school, then find the number of members in each club. Okay friends, if there are 400 students in the school, okay, so we have to find out members in each club. So first question is, the games club has dash members. So friends, see this pie chart. Here is games club, okay, garden club and drawing club. So here ये जो हमको सर्कल दिया हुआ है, इसके दो पार्ट किए हुए हैं, ठीक है। ये जो हाफ पार्ट है, सिर्फ अभी इसी को देखो, डोंट सी दिस, ओके। तो ये जो हाफ पार्ट है, इसको हम क्या कॉल करेंगे, 1/2, 1.5। एंड गार्डन क्लब, ये जो फोर्थ पार्ट का किया हुआ है, इसको हम बोलेंगे 1/4। एंड ड्राइंग क्लब, इट्स ऑल्सो 1/4। सो हियर आज दैट द गेम्स क्लब हैज़ डैश मेंबर्स, मीन्स वी हैव टू फाइंड आउट गेम्स क्लब मेंबर्स। ओके, सो इफ देर आर 400 स्टूडेंट्स इन द स्कूल, सो 400 के हाफ कितने हो गए, 400/2, दैट इज 200। ओके, तो गेम क्लब जो है, तो गेम्स क्लब में कितने टोटल स्टूडेंट्स हो गए फ्रेंड्स, 200 स्टूडेंट्स हो गए, या तो फिर 200 मेंबर्स। गॉट इट। नाउ द गार्डन क्लब हैज डैश मेंबर्स, सो हियर गार्डन क्लब, इफ गेम्स क्लब हैज 200 मेंबर्स, देन हाउ मेनी मेंबर्स आर देयर इन गार्डन क्लब। तो गार्डन क्लब में फ्रेंड्स जो है वो 1/4 है, मीन्स 1/2 और उससे भी हाफ गार्डन क्लब। इफ गेम्स क्लब हैज 200 मेंबर्स, देन 200 हाफ 100, सो वी कैन राइट हियर 100 मेंबर्स। ओके, सो द गार्डन क्लब हैज 100 मेंबर्स। नंबर 3, द ड्रॉइंग क्लब हैज डैश मेंबर्स, सो ड्रॉइंग क्लब also has 1/4 part in this pie chart, okay, and there are 400 students in the school, so 400 का जो 1/4 हम part लेंगे वो कितना होगा friend, 400 से half means 200 और उससे भी half means 100, so here also we can write the drawing club has 100 members. See the question number 4, what is the total number of students in games club and garden club. Here in games club there are 200 members and in garden club 100 members, so total number of students in games club and garden club, that is 300. How? Because game clubs mein friends 200 members hai aur garden club mein 100 members hai, hum ye dono ka plus karenge, it will come 300. Question 5, how many less is the number of students in drawing club then games club. Friends, here we have to find that कि drawing club जो है उसमें से games club में कितने member कम है. So games club has 200 members and drawing club has only 100 members. So friends, 200 minus 100, it will come 100. 200 में से हम 100 को minus कर देंगे, क्योंकि हमको यहाँ पर बताना है friends कि drawing club में games club से कितने members कम है. Okay, less number हमको यहाँ पर find out करने हैं. So here we have to write 100 members. Got it friends? Next question, question number 6. Who likes to get wet in the rain? A child made a pie chart as shown below after asking his friend. Answer the following question on its basis. So friends, here is pie chart given. Okay? So those who like to get wet in the rain, means ki jisko barish mein भीगना पसंद है, सो ये जो हमको स्काई लाइट स्काई कलर जो दिख रहा है वो कौन है फ्रेंड्स, दोज हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन,
and 1/4 part of this pie chart students, those who do not like to get wet in the rain. ये जो 1/4 part में जो हमको dark blue color दिया हुआ है, ये कौन से students हैं friends, कौन से बच्चे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद नहीं है. Okay friends, so 1/3 part for those who like to get wet in the rain and sorry 3/4 okay and 1/4 part those who do not like to get wet in the rain. So question number 1, how many children like to get wet in the rain? कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद है? वी कैन सी हियर फ्रेंड्स, ओके ये जो पार्ट है लाइट स्काई जो ओके जो पार्ट दिख रहा है आपको फ्रॉम हियर टिल हियर ओके ये जो पार्ट है फ्रेंड्स वो किन कौन से बच्चों का है? दोज हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन. एंड देर आर हाउ मेनी चिल्ड्रंस, नंबर हमको यहाँ पर अभी नहीं दिए, सिर्फ हम क्या करेंगे इसका पार्ट लिखेंगे. सो ये कौन सा पार्ट हुआ फ्रेंड? 3/4 मीन्स कि जो पूरा एक पाई चार्ट है उसमें से 3 पार्ट यहाँ पर है और 1 पार्ट यहाँ पर है. सो 3/4 में से 3 पार्ट यहाँ है तो हम इसको क्या प्रोनाउन क्या बोलेंगे? 3/4. सो टिक ऑन ऑप्शन सी 3/4. क्वेश्चन 2, हाउ मेनी चिल्ड्रन डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन? कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद नहीं है? सो हियर 1/4 टिक ऑन द ऑप्शन बी 1/4. नंबर 3, इफ द नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन द क्लास इज 24 ओके देर आर 24 चिल्ड्रन इन द क्लास मीन्स द ऑल पाई चार्ट ओके हैज 24 चिल्ड्रन. सो देन टेल द नंबर ऑफ चिल्ड्रन हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन. सो फ्रेंड्स अगर हमको बताया है यहाँ पर कि ये पूरा पाई चार्ट जो है वो एक क्लास है समझो और यहाँ पर 24 चिल्ड्रन है. नाउ वी हैव टू फाइंड आउट द नंबर द चिल्ड्रन हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन. एज वी नो दैट 3/4 पार्ट ओके. सो फ्रेंड्स हम ये 24 के अगर 4 पार्ट करते हैं ओके 24/4 देन वी विल गेट 6 स्टूडेंट्स इन ईच पार्ट ओके. सो 6 हियर वी हैव 3 पार्ट फॉर दो स्टूडेंट्स हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन. सो 6 + 6 + 6 और 6 3 जा वॉट एवर यू वॉन्ट देन यू कैन ओके फ्रेंड्स. सो 6 + 6 + 3 इट विल कम्स 18 और 6 3 जा ऑल्सो भी विल बी 18 ओके फ्रेंड्स. सो हमको यहाँ पर पूछा है अगर पूरे जो क्लास है उसमें 24 चिल्ड्रन से तो जिनको बारिश में भीगना पसंद है ऐसे कितने बच्चे हो गए? देन 18 चिल्ड्रन. सी द क्वेश्चन नंबर 4, इफ द नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन द क्लास इज 36 नाउ इफ द नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन क्लास द 36 ओके अगर ये पूरा पाई चार्ट जो हमको दिया हुआ है फ्रेंड हमने पहले 24 लिया नाउ इट्स टाइम वी विल टेक 36 ओके और 36/4 दैट इज 9. सो देन टेल द नंबर ऑफ चिल्ड्रन हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन. फ्रेंड्स हम यहाँ पर 36 के 4 पार्ट करेंगे बिकॉज इन पाई चार्ट वी हैव 4 पार्ट ईयर. सो हम इसका 4 पार्ट करेंगे डिवाइड करेंगे तो एक पार्ट कितने हमको यहाँ पर होगा? ईच पार्ट हैज़ 9 चिल्ड्रन और हमको यहाँ पर पूछा हुआ है कि ऐसे कितने बच्चे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद नहीं है ओके. देन वी नो दैट ओनली 1/4 पार्ट ओके. सो हु चाइल्ड दोज हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन तो हम ये 36/4 किया तो एक पार्ट में फ्रेंड्स कितना आएंगे? 9. सो 9 यहाँ पर अब 6 हम नहीं लेंगे ओके. 9 9 9 and 9 तो अभी हमको सिर्फ कौन सा पार्ट देखना है फ्रेंड? ओनली 1/4 पार्ट बिकॉज दैट इज दोज हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन एंड ऑल्सो वी हैव टू फाइंड दिस नंबर. सो 9. सो हियर वी हैव टू 9 एंड आवर आंसर विल बी द 9 चिल्ड्रंस ओके द 9 चिल्ड्रन देर इज 9 चिल्ड्रन हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन ओके. इन क्वेश्चन नंबर 4 देर आर 18 चिल्ड्रन एंड इन क्वेश्चन नंबर 4 देर आर 9 चिल्ड्रन हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन ओके फ्रेंड्स. गॉट इट? Stay home, stay safe, and please do practice it.
अल्लाह हाफिज़।